नमस्कार, मेरा नाम है ज्योति और आत्ममंथन त्रिलोक में आप सभी का स्वागत है। तो आज इस चैनल के माध्यम से हम आपको शरीर से जुड़ी कुछ ऐसी बीमारियों के बारे में जानकारी देना चाहते हैं जो कि आप घर पर ही जिसका आसानी से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। मैं जानती हूँ कि जिस जगह हम यहाँ वीडियो बना रहे हैं उसका यहाँ का जो लोकेशन है वो ठीक नहीं है। देखने में भले ही आपको वीडियो ठीक ना लगे, लेकिन जो भी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देना चाहते हैं वो आपके शरीर के लिए बहुत ही सटीक साबित हो सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा भारत देश है वो अनादिकाल से ही आयुर्वेद और योगा के दृष्टि से देखा जाए तो संपूर्ण विश्व में अग्रणी रहा है। यहाँ पर बहुत खतरनाक जो बीमारियां हैं उनका जो इलाज है वो साधारण से दिखने वाले घास फूस के पौधों के द्वारा आसानी से किया जाता रहा है। लेकिन आजकल हम देखते हैं कि मॉडर्न टाइम में हमारा जो इतिहास है, जिस प्रकार से जो हमारे ऋषि मुनि पेड़ पौधों के द्वारा बीमारियों का इलाज किया करते थे, आज वो जो टेक्निक है वो हमारी पीछे छूटती जा रही है और अधिकतर जो लोग हैं वो एलोपैथिक दवाइयों पर पूरी तरीके से डिपेंड है। तो इसका ट्रीटमेंट जो आपको बताने जा रहे हैं वो पूरी तरीके से जो हमारे घरों में पाई जाने वाली जो खाने पीने की चीजें हैं उनके द्वारा हम कर सकते हैं। जैसे कि आप अधिकतर देखते हैं कि अगर बलगम वाली आपको खांसी है, बहुत ज्यादा कफ आपके फेफड़ों में या गले में जम गया है, गले में घर घर की अगर आवाज जैसी आ रही है, तो आप एक अदरक का टुकड़ा लेके इसका आप जूस निकाल सकते हैं और उसके साथ ही उसमें गुड़ ऐड करके थोड़ा सा उसको गर्म करके एक अगर शहद की तरह टेक्सचर बना के उसको धीरे धीरे से आप अगर खाएंगे दिन में 3 टाइम, तो आप देखेंगे कि कफ जो है ना आपका वो आसानी से आपके गले से साफ हो जाएगा और बहुत जल्दी उससे आपको राहत फील हो सकती है। ये है आपका एक ऐसा ट्रीटमेंट जो कि बहुत जल्दी से आप तैयार कर सकते हो और राहत भी आपको इसको तुरंत ही मिलेगी। देखेंगे कि कफ जो है ना आपका वो आसानी से आपके गले से साफ हो जाएगा और बहुत जल्दी उससे आपको राहत फील हो सकती है। ये है आपका एक ऐसा ट्रीटमेंट जो कि बहुत जल्दी से आप तैयार कर सकते हो और राहत भी आपको इसको तुरंत ही मिलेगी। सेकेंड चीज, अगर खांसी आपको बहुत लंबे समय से है और आपको ऐसा फील हो रहा है कि ये जो घरेलू नुस्खा हमने आपको बताया इसको लेने से आपको जल्दी से आराम नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि जब खांसी 2 से 3 महीने या लंबे समय तक हो जाती है तो वो लंग्स में जाके बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है, उसको निकालना बहुत ही मुश्किल पड़ जाता है। तो इस प्रॉब्लम के लिए हमारे पास कुछ जड़ी बूटियां हैं जिसके सेवन से आप इससे राहत पा सकते हैं। तो ये जो जड़ी बूटियां हैं इनके जो नाम है वो है कटेरी, गिलोय, अदरक और पुनर्वा। अगर आप इन सबको मिलाकर इसका काढ़ा बनाकर 3 से 4 दिन भी पिएंगे तो इसमें आपको राहत देखने के लिए मिल सकती है। अगर आप चाहें तो ये जो सारी चीजें हैं आप पंसारी से भी लाके घर पे आप इसका कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। लेकिन अगर आप हम पे बिलीव करते हैं तो जो जो हमें अगर आप इसका कॉम्बिनेशन बना बनाया मंगवाना चाहते हैं तो हम इस प्रकार से इसको पैक करके अगर आप इसका कॉम्बिनेशन बना बनाया मंगवाना चाहते हैं तो हम इस प्रकार से इसको पैक करके आपको ऑनलाइन भी पोस्ट करवा सकते हैं, जो कि इसका जो प्राइस है वो बहुत ही लो है। अगर आप इसको 1 हफ्ते की मंगवाएंगे तो सिर्फ 250 रुपये में आपको हम इसे पोस्ट करा सकते हैं। अगर आप इस पे बिलीव कर सकते हैं तो सिर्फ 1 हफ्ते आप इसे यूज करके देख सकते हैं। कितनी ही पुरानी से पुरानी अगर आपकी खांसी है तो इसके सेवन से तुरंत आपको इसमें राहत मिल सकती है। थैंक यू।